व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है उमर हसन और आप देख रहे हैं जट गोट फार्म यूट्यूब चैनल। तो भाई आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो ये कामोरी क्रॉस बकरा है, अवेलेबल फॉर सेल है। कराची इसकी लोकेशन है। जिस भी भाई को समझ में आए वीडियो में आप बकरा चेक कर सकते हैं। जिसकी एज है तकरीबन 3.5 महीने से ऊपर का भी 4 महीने का तकरीबन होने वाला है। इसके अलावा बाकी इसकी प्राइस के लिए और इसकी मज़ीद तस्वीरों और वीडियो के लिए मैं आपको ये स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा, इस पर आप रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। तो ओके व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको ऐसी मज़ीद वीडियोज़ मिल सकें सबसे पहले। ओके व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़।